हेलो एंड वेलकम टू अनदर व्हाट आई ईट इन अ डे वीडियो। आज मैं बहुत ज़्यादा लेट उठी थी तो ब्रेकफास्ट तो बिल्कुल मिस हो गया था। एनीवे घर में कुछ आया हुआ था, चिप्स वगैरह, वो खा लिए एंड फिर लाइक हाफ एन आवर बाद मैंने 2 ओरियो साथ थोड़ी सी मूंगफली खा ली। ज़्यादा कुछ खाने का दिल कर नहीं रहा था। वेदर काफ़ी अच्छा था तो मैंने पकौड़े बना लिए। जैसे ही पकौड़े बना के मैं बाहर आई तो बारिश शुरू हो गई थी, ये देखें। एंड देन उसके बाद फॉर डिनर, आज डिनर मैंने बनाया था जिसमें मैं बना रही थी मिक्स वेज। काफ़ी दिनों बाद जो कि काफ़ी अच्छी सी बनी थी। तो रात में बस मैंने एक रोटी के साथ मिक्स वेज खा लिया था। मेरा ज़्यादा कुछ खाने का दिल कर नहीं रहा था, सो दैट इज़ इट।